अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है दोस्तों। सब आप ठीक ठाक हैं दोस्तों। आज हमने खोला हुआ टोयोटा हाईएस का हिस्सा जो जिसको डिफेंचर बोलते हैं, जिसके साथ एक्सल लगते हैं। ये ट्यूब के अंदर फिट होता है पीछे वाली साइड पे, पिछले व्हील जिधर लगते हैं। और इसका एक्सल का बैरिंग टूटा हुआ था और ये अंदर चला गया था हिस्से के, और इसलिए हमने इसको खोला है और वाश किया है। और हम इसकी जैसे ही ये पहली दफ़ा खोला है और इसको जैसे जेन्युइन इसकी पहले फिटिंग थी ना वैसे ही रखनी है। अगर हमने इसकी पिच टाइट कर दी तो फिर ये गूंज करना शुरू हो जाएगा। अगर रवा रखा तो क्लच छोड़ते वक्त गाड़ी झटका महसूस करेगी चलते वक्त। और हमने इसको बिल्कुल वैसे ही रखना है जैसे खोला था और बिल्कुल नरम फिट करना है। इसके अंदर ये जाम हो जाए तो इसके पिनियन के नीचे ये बुश लगता है, बुश के साथ जाम हो जाए तो हमने 2 शिमें देनी है या 3 देनी है, तो ये फ्री हो जाएगा बिल्कुल इसका पिनियन। और ये ज़्यादा फ्री हो, मकसद इसके अंदर प्ले हो, तो फिर इसके ये बुश के वो थोड़ा सा रेती की मदद से या किसी चीज़ की मदद, ख़राद मशीन की मदद से इसको थोड़ा सा काटना है और ये इसकी प्ले ख़त्म हो जाएगी। और इसका जो कड़ा है वो बिल्कुल रवा रखना है, जाम नहीं रखना। पिच जो इसकी होती है ना फिट करते वक्त, पिच बिल्कुल रवा रखनी है, जाम नहीं करना। इसको जाम करेंगे तो ये गूंज करना शुरू हो जाएगा, लूज़ करेंगे ये झटका देना शुरू हो जाएगा। ये काम ही है इसके अंदर, और कुछ नहीं है। ये आपने अच्छी तरह ख्याल रखना है इनका। ये जो सील लगा रहे हैं इसके अंदर मैजिकल कहानी हल्की हल्की और फिट कर देनी है। कंप्लेन को एल लगाना है।